बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, एक बार फिर आपकी खिदमत में मैं पेश करती हूँ अम्मी की स्पेशल सर्दियों में पी जाने वाली ग्रीन टी, जिसके बहुत से फ़ायदे हैं। आए अम्मी की ज़बानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी भी बहुत तबीयत ख़राब थी, नज़ला मेरी ग्रीन टी ख़त्म हुई थी। मैंने कहा चलो मैं बनाती हूँ तो अपने बच्चों को भी बताती हूँ कि भैया ग्रीन टी कैसे कितनी अच्छी है। मैंने सारे मेरे जो सब बहन भरा सब और मेरे बच्चे सब, ये नज़ला हो, ज़ुकाम हो और सीने में दमा हो और पुरानी खांसी हो और दमा हो और ये सारी चीज़ों के लिए बहुत बेहतरीन है ये। तो ये जैसे 6 चीज़ें ये मैं आपको बताती हूँ। और सातवीं ये ग्रीन टी है, ये आधा किलो ग्रीन टी है। इसमें ये है वो मेथरे कितने चम्मच हैं? 2 चम्मच मेथरे हैं, 10 इलायची हैं, 10-20 इलायची, छोटी इलायची। हाँ, ये भी 2 चम्मच ये कलौंजी, 2 चम्मच की सौंफ है, 2 चम्मच की अजवाइन है और ये कुछ थोड़ी सी ये 10-15 5-6 बच्चे इतनी सी है ये दालचीनी। ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। उनको सारी चीज़ों को लेकर इस ग्रीन टी से क्या फ़ायदा होता है? इसके बहुत फ़ायदे हैं, आप इसको बना के रख दें। ये बहुत फ़ायदेमंद है, जवान बच्चों के लिए बड़े फ़ायदेमंद है। पीरियड के दिनों में बहुत तकलीफ़ होती है, नलों में और जिस्म में बहुत तकलीफ़ होती है, और बच्चे ये एक कप बना के पी लेना तो सारी तकलीफ़ें दूर हो जाती हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी है ये। और ज़्यादातर ये नज़ला, ज़ुकाम और दमा, जिनके सीने पे दमा हो जाए, पुरानी खांसी, पुराना दमा, ये आप एक तरह आजमा के देख लें। मेरी तो आजमाई है, मेरे तो सारे खानदान वाले ये मेरे से लेके जाते हैं और पीते भी हैं, ये सब पीते हैं, मेरे घर वाले सारे पीते हैं। मैं ये ख़त्म हुई थी, मैंने कहा मैं अब बनाती हूँ और आप लोगों को भी दिखाती हूँ, क्योंकि आप लोग भी फ़ायदा उठाएँ और पिएँ और अपने बुज़ुर्गों को भी पिलाएँ और ख़ुद भी पिएँ। ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब मैं इसको बनाने का तरीका बताती हूँ। ये 2 चम्मच कलौंजी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 2 चम्मच कलौंजी है, ये 2 चम्मच सौंफ के हैं, ये 2 चम्मच ये है मेथरे है, ये 2 चम्मच अजवाइन है, ये है 20 इलायची हैं छोटी, और ये दालचीनी को तोड़ के दालचीनी उसको थोड़ा सा तोड़ लेते हैं, तो बारीक कर लेते हैं, जो सख्त वाला है उसको निकाल देते हैं, सख्त वाला। तो ये है तरीका, इसको भी डाल देते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें डाल दी, ये 6 चीज़ें डाल दी, और 7वीं चीज़ ये है लो। अच्छा, इसको ग्राइंड करना है, ग्राइंड करके ग्राइंड करके ये ग्रीन पीस के तैयार हो गई है हमारी। ये देखिए तैयार हो गई है। अब ये खोलता हुआ पानी है गिलास में, और उसमें 1 गिलास पानी में सिर्फ इतनी सी डालनी है, इतनी सी डालकर आपने इसको मिक्स करना है। मिक्स करके थोड़ी देर के लिए कोई चीज़ ऊपर रख कर, प्लेट या कोई चीज़ रख कर दम दे देना। दम दे देना, तो फिर उसके बाद आपने ना इसमें 2 चम्मच चीनी के या आपने दूध डाल लें तो वो बहुत अच्छा है दमे वाले लोगों के लिए। शहद भी अच्छा है, सर्दियाँ हैं, और शहद भी आप डाल सकते हैं, चीनी भी डाल सकते हैं, गुड़ भी डाल सकते हैं, वो भी बड़ी अच्छी चीज़ है जो आप उसमें डालेंगे तो गुड़ भी अच्छी चीज़ है, और शहद भी डाल सकते हैं। ये देखो कितना अच्छा कलर निकला है। आप इसको ये भी कर सकते हैं, आप ये किसी पतीली में पानी लेकर, जैसे हमने किचन दूर है तो वो हमने इसलिए ये
खराब नहीं पड़ जाए। तो आप उसको सॉस पैन में ही पानी का 1 कप पानी का रखें, उसी में आप ग्रीन टी डाल दें, डालकर उसको उबालना दिला। कलर कितना प्यारा है इसका, कलर देखो इसकी खूबसूरत, खुशबू बहुत प्यारी है, सब्जी खुशबू इसकी बहुत अच्छी है और ये बेहतरीन चीज़ है। अच्छा, और दिन में कितने कप पीने हैं? आप सर्दियाँ बहुत ज़्यादा सर्दियाँ आ जाएगी तो आप दिन में 3 दफ़ा पिए, अच्छा, और आप सुबह सुबह इसको पिए, और पीने से पहले आप 1 गिलास पानी ज़रूर पिए। तो मैं हमेशा बताती हूँ 1 गिलास पानी पिए आप, पानी पीकर और फिर इसके बाद आपने ये पिए, ये इसको ये देखो आपकी इतनी अच्छी बन गई है, और ये मैं पीने लगी हूँ। थैंक यू क्या मम्मा, लिया, तो वाकई ये बहुत आपका अच्छी शुक्रिया। है। हाँ, और आप मैं इसको बचपन से पीकर- पीते आ रहे हैं। हाँ, पीकर बहुत- इसको, और फिर आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी, आपको फ़ायदा हुआ या नहीं। आप लोग बताते नहीं हैं, मैंने इतनी चीज़ें लगाई हैं, आपने किसी में आपने ये नहीं बताया कि ये चीज़ अच्छी थी या नहीं थी, या हमें फ़र्क पड़ा या नहीं पड़ा। तो आप बताया ज़रूर करें कि हम आगे फिर अच्छी से अच्छी चीज़ बनाएं और अच्छा करें, तो आप हमें बताइएगा ज़रूर। वाकई ये बहुत अच्छी ग्रीन टी है। इससे तो मेरा एक दिन मैंने 2 टाइम पिया, मेरे बिल्कुल ज़ुकाम बिल्कुल ठीक हो गया। ओके मम्मा, थैंक यू, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स।